हे गाइस, आज हम दोबारा से खेल रहे हैं डोट फास्ट। और आज की वीडियो में हम बाय करने वाले हैं अपनी एक न्यू कार। जैक भैया ने हमारे लिए सरप्राइज कार लिया है। ओए मुन्ना, वो वाली कार बहुत मस्त होने वाली है। एक बार तो चल के देख तो ले। जल्दी से चलाओ होगी भैया, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ इस कार को देखने के लिए। बहुत मज़ा आएगा उस कार को देखने में। अरे हाँ शिनचैन, मैं भी अपने सरप्राइज़ को देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ यार। पता नहीं कैसी कार होगी यार। तो गाइस, अभी हम यहाँ पे अपनी कार को जल्दी से भगाते बिना किसी देरी के। ओए मुन्ना, अब तू बस कर, अब मुझे कार चलाने दे। तूने बहुत कार इंजॉयमेंट कर ली, अब मुझे थोड़ी सी कार चलाने दे। मैं जल्दी गाइस, अब हम वहाँ पे आपको पहुँच के मिलेंगे गाइस, तब तक इंतज़ार करिए। तो गाइस, यहाँ पे अब हम पहुँच चुके हैं। चलो जैक भैया, आपका भी गिफ्ट देख लेता हूँ। कैसा गिफ्ट है। चलो भाई, मैं यहाँ पे आ तो चुका हूँ। यहाँ पे तो गिफ्ट बहुत ही अच्छा है। अरे यार, ये कार तो बहुत ही अच्छी है। अरे हाँ, ये कार तो बहुत ही मस्त है। देखो तो सही जैक भैया, कितनी अच्छी कार है। चलो इसको हम घर की तरफ लेके चलते हैं गाइस। तो गाइस, हम आपको घर के अंदर पहुंच के ही मिलेंगे, तब तक। गाइस, तो अभी हम यहाँ पे पहुंच चुके हैं अपने घर की तरफ। यहाँ पे देख सकते हो कितनी अच्छी कार है गाइस। अब हम इसको घर के अंदर रखेंगे गाइस। कितनी प्यारी कार है गाइस। कैसी लगी आपको कार? इसके लाइक एंड सब्सक्राइब बनता है। तब तक ले ला।